एबे आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर बड़ खबर सामना को आसी। आसंता 24 घंटे मौसुमी अंडमान छुईब बोली भारतीय पाणीपाग विभाग पक्षर पूर्वानुमान करा जायछि। तेबे सूचना अनुसार ता पूर्व भिडियो को गोटे लाइक करंतु, सब्सक्राइब करी बेल आइकन को प्रेस करंतु, जहा फळे जे कोनसी नुआ नुआ अपडेट आपण माने हम चैनल माध्यम सर्वप्रथम पाई परिबे। डेरी न करी चलंतु खबर पर नजर पकाइबा। राज्य में जारी रही ग्रीष्म प्रभाव। प्रायतः सहर मानकर तापमात्रा 40 डिग्री रही पारद। मझिरे मझिरे कालबैशाखी वर्षा हबारु तातीरु सामान्य आश्वस्ति पाउछंती लोके। तेबे चलित वर्ष शीघ्र मौसुमी आसीबा नै पाणीपाग विभाग पक्षरु आकलन करा जायछि। आसंता 24 घंटा मध्यरे मे 13 तारिख रे मौसुमी अंडमान छुईब बोली भारतीय पाणीपाग विभाग आईएमडी पक्षरु पूर्वानुमान करा जायछि। अंडमान सागर, दक्षिण बंगोपसागर एवं अंडमान निकोबर द्वीपपुंजर किछि अंचल रे दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायु अग्रसर पाई पाणीपाग विभाग स्थिति संपूर्ण अनुकूल रही। मौसुमी अंडमान मुहां हेउथुवा बेले देशर विभिन्न अंचल रे ग्रीष्म प्रभाव जारी रही। ओडिशा उपकूल उत्तर पुणी पश्चिम दक्षिण सर्वुठी ग्रीष्म प्रभाव जारी रही। 15 तारिख जाए तातीरु निस्तार मिलिबार आशा नाही बोली भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पक्षरु पूर्वानुमान करा जायछि। मंगलवार मे 13 तारिख पई राज्यर 9 जिला को ग्रीष्म प्रभाव और 10 जिला को गरम गुलगुली नहीं येलो वार्निंग जारी कर जायछि। एही भली पाणीपागर अपडेट पाए चैनल को सब्सक्राइब करंतु।